अच्छा वो आंटी से याद आया, नमिता इज हियर। मैम ने बहुत अच्छे कपड़े पहने इस साल, बहुत अच्छे कपड़े पहने। ये देखिए, ये वन ऑफ द एपिसोड्स में इनका आउटफिट था, इतना शानदार लग रहा है, एकदम डैजल कर रही बिल्कुल। तो मैंने इनसे पूछा मैम ये क्या है, तो कह रही दिस इज हैंड एम्ब्रॉयडर्ड सिल्क ब्रोकेज। मैं कहा मैडम एक बार ध्यान से देखो, माशाल्लाह शगुन का लिफाफा लग रही है।